बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुशाहिदीन अलकरम की फ़िलहाल क्या हाल आप लोग ठीक है, खैरियत से। राफ़ज़ल अज़ीम की तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम पेश हो। दोस्तों, जिस वक्त की फुल न्यू फ्रेश अपडेट्स हैं वो मैं आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हूँ। तो अपडेट्स जो है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों के साथ एक अनाउंसमेंट शेयर करेंगे। साथ में आप लोग तस्वीर भी देख सकते हैं पैनल के ऊपर, सीसीटीवी की ये तस्वीर है। इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं दो हमारे पाकिस्तानी भाइयों के पास ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि इन्हें मिले। ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिस बंदे के हैं वो ये ढूंढ रहे हैं, और इस सीसीटीवी के अंदर साफ ये भी देखा जाता है कि इन पाकिस्तानी भाइयों ने आगे पीछे तको की है, लोगों से पूछा है कि यार ये किसके डॉक्यूमेंट्स, आगे खड़े हुए हैं काफ़ी देर वहाँ पे। तो इस चाहेंगे तो आप लोगों को ये कहेंगे कि अगर वो देख रहे हो ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैला दे, शेयर कर दे वीडियो को। नीचे नंबर मौजूद है, वो बंदा बहुत ज़्यादा परेशान है। अलमाशनी जो मस्जिद है बैंक मस्कत के सामने, उनका एक ऑफिस मौजूद है, वहाँ पर ये जो मिस्री बंदा है। लेकिन आप ये इस नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट करें, फयाज भाई का ये नंबर है, वो भी इनके दोस्त यार हैं, इनको जानते हैं और वो इस वक्त के मुताबिक ढूंढ रहे हैं डॉक्यूमेंट्स को। ठीक हो गया। बात करते हैं दीगर खबरों के हवाले से, बात करते हैं कुछ जल्जले के हवाले से। आप लोग देख सकते हैं अभी भी स्टेट में शाया की गई, कल फिर तुर्की के अंदर शदीद जल्जला आया और आप लोग देख सकते हैं रेक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत 5.2 रिकॉर्ड की गई है। गहराई इसकी ज़्यादा थी। आप लोग देख सकते हैं बताया जाता है कि इसमें भी 69 लोग जख्मी हुए और एक बंदे की डेथ भी हुई है। यानी कि आफ्टर शॉक्स भी होते हैं, प्लेटें वगैरह सीधी होती हैं, आफ्टर शॉक्स तो हैं, लेकिन ये बहुत शदीद किस्म के आफ्टर शॉक्स है कि जल्जले इतनी शिद्दत के हैं, गहराई ज़्यादा कि बिल्डिंगें वगैरह गिरती रहती हैं, हलाकतें भी हो रही हैं और इंजरी भी हो रही है। तो अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं अल्लाह ताला तमाम जानिब खैर रखे और तमाम लोगों को इस तरह की आफात से बचाए, आमीन इंशाअल्लाह। ठीक हो गया। बात करते हैं दीगर खबरों के हवाले से। आप लोग देख सकते हैं स्टेट में शाया की गई है, इसके मुताबिक ये तस्दीक की गई है। सोशल मीडिया के ऊपर भी आप लोगों ने वीडियो देखी होगी, तस्वीर देखी होंगी कि एक कश्ती डूब रही है और काफ़ी ज़्यादा लोग जो उसमें डूब रहे हैं। तो इस हवाले से स्टेटमेंट के अंदर बताया जाता है कि इटली के साले समंदर पर कुछ लोग जो है डंकी लगा रहे थे और जिनके अंदर पाकिस्तानी भी शामिल थे। 59 लोगों की हलाकत हुई है डंकी लगाने की वजह से। बताया जाता है कि डंकी लगा रहे थे इटली के साले समंदर पर, वहाँ पर तूफान आया है बहुत शदीद। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तरफ से भी तस्दीक कर दी गई है कि 28 इनके अंदर पाकिस्तानी थे जिनकी लाशें वगैरह निकाल ली गई हैं। आप लोग देख सकते हैं बताया जाता है कि डंकी लगाने वाले लोग इस तरह से हलाकते हुए। तो इस चाहेंगे तो हम आप लोग को ये कहेंगे कि कहीं और भी जाते हैं आप लोग, तो आप लोग अपनी ज़िंदगी की सेफ्टी लाजमी करके रखें। ज़िंदगी एक बार मिलती है, उल्टा पुल्टा ये काम में डंकी लगा कर वहाँ चले जाएँ वहाँ, और उसके बाद भी कितनी मुश्किलात। तो मुस्तकीम तरीके से जाएं, वीज़ा परचेज़ करें उसके बाद जाएं, नहीं तो अपने हाल पे रहें जहाँ पर भी हैं। बात करते हैं आज भी सोशल मीडिया के ऊपर जैसे ही वीडियो पब्लिश की गई कि वो एक बस से बच्ची गिरी और उसके बाद मैंने आप लोगों के साथ में बताया, तो इस हवाले से ये भी बताया कि उस ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया गया। दोबारा से आरोपी की तरफ से स्टेटमेंट आई है, लेकिन दोबारा से शॉर्ट मैसेज देंगे। अपने बच्चों को आप लोग समझाएं घरों में बैठा कर कि जब आप लोग गाड़ी में बैठते तो ऐसे तरीके से आराम से बैठें, दरवाज़ों के पास और खिड़कियों के दरवाजे वगैरह तो बिल्कुल ना खोलें, शीशे वगैरह बिल्कुल ओपन ना करें, क्योंकि हादसे हो सकते हैं। गर्दन निकाली होती है कई बच्चों ने, कोई बच्चे नीचे को खड़े हो जाते हैं दरवाज़ों में, तो इस तरह बुरे वक्त का पता नहीं होता। तो लाजमी आप लोग सेफ्टी करके रखें, अपने बच्चों को इस तरह की तालीम दें कि जब आप लोग आएँ तो तरीके से बैठ कर अपनी कुर्सी के ऊपर आएँ, पेटी बांध के सही तरीके से अपनी जो स्कूल की है जो तरीक़ाकार है। तो इस तरह आप लोग को होगा तो कुछ भी हो सकता है। और ये पूरी मीडिया के ऊपर ये स्टेटमेंट आई और वीडियोस भी आई है, पूरी दुनिया की तरफ से इसको बहुत ज़्यादा अफसोस की नज़र से देखा गया। तो इस चाहेंगे तो यही कहेंगे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सेफ्टी करें और अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं तमाम लोगों को इस तरह की हिफाजत से बचाएँ, आमीन इंशाअल्लाह।